किसी नौजवान ने किसी बुजुर्ग से पूछा आप बहुत कहते हैं गुना छोड़ो गुना छोड़ो आज बताइए कि मैं चाहता हूं गुना छोड़ना मैं कैसे छोड़ू तरकीब बताइए उन्होंने कहा पहले मेरा एक काम कर दोगे तब मैं तरकीब बताऊं तो उस नौजवान के दिल में सच्ची तरफ थी उसने कहा कि एक नहीं कई काम कर दूंगा आप अल्लाह के वास्ते वो तरकीब बता दीजिए उन्होंने उसको कहा कि देखो दूध का एक प्याला मैं तुमको देता हूं बिल्कुल भरा हुआ लबा लब और वो जो दो मील के फासले पर एक बुजुर्ग रहते हैं उनके यहां जाकर इसको पहुंचाना है तुम तो। और यह शर्त है कि एक कतरा भी दूध का गिरना और छलकना नहीं चाहिए और मैं तुम्हारे साथ में एक आदमी करता हूं लकड़ी के जूते उसके हाथ में होंगे और जैसे ही एक कतरा प्याले से छलकेगा वो बीच बाजार में दस जूते तुमको मारेंगे उसकी तलब सच्ची थी उसने कहा कि मैं ग्यारह जूते खा लूंगा लेकिन मैं ये काम करूंगा ताकि आप मुझे बता दें कि गुनाह कैसे छोड़ू प्याला लिया उसने वो आदमी साथ चला और वो दो मील चल कर जाकर पहुंचा कर वापस आया बड़ा खुश था कि हजरत मैंने आपका हुक्म पूरा कर दिया मैंने दूध का प्याला पहुंचा दिया आपके साथ आपने जिस आदमी को साथ किया था उससे पूछ लीजिए एक कतरा भी कहीं नहीं छलका अब तो मुझे बता दीजिए कि गुनाह से मैं कैसे बचूं? उन्होंने कहा कि तुम नहीं समझे बाजार में निकलते वक्त सड़क पे निकलते वक्त या कहीं भी जाते वक्त 24 घंटे में किसी भी वक्त जिस तरह तुमको तो हर वक्त ये ख्याल रहा कि एक खतरा गिरेगा और दस जूते पड़ेंगे उसी तरह अगर तुमको हर वक्त यह ख्याल रहा कि एक गुनाह करूंगा तो कयामत में दस जूते पड़ेंगे कब्र में दस जूते पड़ेंगे तो गुनाह छोड़ना आसान हो जाएगा यही समझाने के लिए तो मैंने तुमको ये तरकीब बताई थी बात सिर्फ इतनी है इसीलिए तो अल्लाह के रसूल अलैहि वसल्लम यह दुआ मांगा करते थे खशियत ही कमा तो हूं बईनी वी नफिकला मुझको अपना इतना खौफ दे दीजिए इतना खौफ दे दीजिए जिस खौफ की वजह से मैं आपके गुनाहों से बच सकू अल्लाह अकबर ये दुआ कौन मानता था जिसने कभी कोई गुनाह नहीं किया जिससे गुनाह क्या कोई इम्कान ही नहीं था हो ही नहीं सकता था कि आपसे कोई गुनाह सरजद हो जाए लेकिन आपने अपनी उम्मत को सिखाने के लिए और खुद आपके दिल में अल्लाह का जो खौफ था उसकी एक झलक हम सबको देखने को मिल गई आप अल्लाह से अपने लिए ये खौफ मांगा करते थे गुनाह क्यों हो रहे हैं क्यों होते हैं हमें आखिरत याद नहीं रहती आखिरत की सजा याद नहीं रहती अल्लाह की पकड़ याद नहीं रहती गुनाहों से पहुंचने वाला नुकसान याद नहीं रहता तो यकीन की जो कमी है और याद की जो कमी है वहां यकीन मौजूद है कि सांप काट लेगा लड्डू का जहर मौत के घाट उतार देगा तो कोई छूने को तैयार नहीं है जी चाह रहा है कि मैं मिठाई खाऊं लेकिन बहुत बड़ा रिस्क है तो वहां वो इंसान अपने नफ्स की उस ख्वाहिश पर आसानी से कंट्रोल कर लेता है इसलिए कि उस एक लड्डू की वजह से उसको डर है तो हजार नफ्स के अंदर ख्वाहिश हो मिठाई खाने की मगर इंसान अपने आप को समझाएगा जिंदगी भर मिठाई खाई है आइंदा भी खाओगे इस वक्त थोड़ा सब्र कर लो वरना खतरा बहुत है इसी तरह इंसान अपने आप को तो समझा लेने में कामयाब हो जाता है वल्लाह कामयाब हो जाता है बल्कि अल्लाह वालों से तो ये सुना है उनका ये हाल होगा तभी तो उनकी जबान से इस तरह के जुमले निकले कि जब एक बंदा गुनाहों से मुस्तकिल बचने लगता है तो उसके दिल में कभी कभी ये ख्याल आने लगता है कि मैं इतने दिन तक गुनाह क्यों करता रहा जब गुनाहों से बचना इतना आसान क्यों मैंने इतनी देर कर दी क्यों मैंने इतने धब्बे लगा लिए क्यों मैंने अपना दिल काला कर लिया क्यों मैंने अपना नाम आमाल सियाह कर लिया काश कि पहले तोबा कर ली होती काश कि पहले गुनाहों से बचने का तरीका सीख लिया होता और नौजवानों से और सबसे बच्चों से और बच्चियों से एक बात बड़ी मोहब्बत के साथ कहता हूं हम गुनाह क्यों करते हैं? थोड़ी सी लज्जत की उम्मीद में क्यों भाई ये बात सही है कि नहीं तजर्बा करके देखो गुनाह करने की लज्जत ज्यादा है या गुनाह से अपने को रोक लेने की लज्जत ज्यादा जब लज्जत ही मकसूद है और हमको इख्तलाफ नहीं है इससे हम इस पर कोई बहस नहीं करना चाहते कि भाई लज्जत को मकसूद न बनाओ हम जानते हैं कि हम इंसान हैं और हम इंसानों के मिजाज में लज्जत की तलब रखी गई है अगर कोई ये कहे कि उसके अंदर लज्जत की तलब ही नहीं है तो हमारा मशवरा होगा कि किसी अच्छे हकीम से इलाज कराए का मशवरा तो नहीं दूंगा इलाज का मशवरा बाद लोग कहते हैं दुनिया की तलब ही निकल गई मतलब लोग कहते हैं बस अल्लाह मुझे आखिरत दे दे मुझे अल्लाह दीन दे दे मुझे दुनिया नहीं चाहिए ये जुमला बड़े भोलेपन से निकलता है और ये नापसंदीदा जुमला अल्लाह ताला को इस तरह के बड़े बोल पसंद नहीं है ये बंदगी के मिजाज के खिलाफ है ये इस्लाम के मिजाज के खिलाफ है अल्लाह ने कुरानी मजीद में उन लोगों की तारीफ नहीं की है जो अल्लाह से ये कहते हैं कि रबना आतिना फिल आखिरत हसना उनकी तारीफ नहीं की कि अल्लाह मुझे हम तो बस आखिरत दे दीजिए ना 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 अल्लाह ने उनकी तारीफ की है जो ये कहते हैं कि रबना आचना फिर दुनिया हसना व फिल आखिरत हँचना उनकी तारीफ उनकी तो बुराई की है जो ये कहते हैं कि रब बना आतीना फिर दुनिया हसना, बस दुनिया मांगते हैं आखिरत नहीं मान उनकी तो बहुत सख्त लफ्जों में मजम्मत की लेकिन उनकी तारीफ नहीं की जो जोश में आकर यह कहने लगते हैं कि हमें दुनिया नहीं चाहिए हमें तो दीन चाहिए अगर कहीं कबूल हो गई ना यह दुआ तो फिर उन्हीं हाजी साहब की तरह होगा कि मदीने में इंतकाल और जन्नतुल बकी में दफन के फजाइल उन्होंने किसी के बयान में सुने मदीने में मौजूद थे किसी का बयान हो रहा था और जन्नतुल बकी में दफन हो जाने के फजाइल सुने खूब रो रो के दुआ मांगी कि अल्लाह मदीने की मौत अता फरमा थी शाम को आया बुखार कभी कप तारी हुई लोगों ने बताया था साहब मुबारक हो बहुत ही कबूलियत की घड़ी थी आपकी दुआ कबूल हो गई ये बुखार वो है कि अब तक तो हमने किसी को यहां बचते हुए देखा नहीं पड़ोस की बिल्डिंग में कल दो जनाजे निकले और इंशाला आज हमारी बिल्डिंग की बारी है अब हाजी साहब को परेशानी हुई उन्होंने रोना शुरू किया कि अल्लाह मैंने यह कब कहा था कि इसी सफर में वो मेरी बेटियों की पोतियों की शादी हो जाए और तीस चालीस साल के बाद दोबारा हज हजमे बुला लीजिएगा तब यही रख लीजिए अभी नहीं वापस लेता हूं और अल्लाह वालों के पास जा रहे हैं कि कोई तरकीब है वापस लेने की गलती से निकल गई कभी इंसान ये दुआ ना मांग ले किसी वक्त अल्लाह मुझे दीन चाहिए दुनिया नहीं चाहिए यह कभी नहीं कहना चाहिए ऐसा हो सकता है कि वो कोई घड़ी कबूलियत की हो और वो दुआ उसी शक्ल में कबूल हो जाए और फिर इंसान को एक वक्त के खाने का भी मोहताज बनना पड़े क्यों नहीं करना चाहिए नहीं अल्लाह हम आपके फजल के मोहताज हैं दुनिया में अल्लाह हम आपने हमको आराम से रखा है अल्लाह हमारी आदत आराम की पड़ गई है अल्लाह दुनिया में आप हमको आराम से रखिएगा और यहां जब आराम की आदत आपने डाल दी तो कब्र में भी आराम से रखिएगा और जन्नत में भी आराम से रखिएगा हमें कभी अल्लाह से ये नहीं मांगना चाहिए अल्लाह के खजानों में कोई कमी नहीं है अल्लाह के खजाने ऐसे नहीं हैं कि वो किसी को अगर आखिरत और दीन दे, दे दें तो उसको दुनिया न दे पाए ऐसा नहीं है अल्लाह ताला से हमें अल्लाह की बड़ाई के मुताबिक बड़ी उम्मीद के साथ मांगना चाहिए